धुळे येथील यंग बॉईज एज्युकेशनल अँड इंडस्ट्रीयल सर्कल संचालित मोहम्मदिया बॉईज उर्दू हायस्कूल व ज्युनियर कॉलेज ऑफ सायन्स व जिल्हा विधी सेवा प्राधिकरण धुळे यांच्या संयुक्त विद्यमाने पोस्को कायदा म्हणजे काय या कायद्याची सविस्तर माहिती विद्यार्थ्यांना व्हावी म्हणून विद्यालयातर्फे पुढाकार घेऊन मेळाव्याचे आयोजन करण्यात आले होते कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी विद्यालयाचे मुख्याध्यापक प्राचार्य युनुस पटेल सर होते त्याचप्रमाणे प्रमुख पाहुणे म्हणून श्री संदीप वीरभद्र स्वामी सचिव जिल्हा विधी सेवा प्राधिकरण धुळे हे होते त्यांनी लैंगिक अत्याचार काय आहे आणि त्याची शिक्षा काय आहे बालवयातील गुन्हेगार वृत्ती प्रेम विवाह हो, त्याचे दुष्परिणाम इत्यादीविषयी सविस्तर माहिती त्यांनी दिली शेवटी शाळेचे मुख्याध्यापक प्राचार्य युनुस पटेल सर यांनी आपल्या अध्यक्षीय भाषणात सध्या लैंगिक अत्याचाराच्या घटनांमध्ये वाढ झाली असून पोस्को कायद्यावर विद्यार्थ्यांचे प्रबोधन करणे काळाची गरज आहे महिला व मुलींना समाजात वावरणे कठीण झालेले आहे दर दिवसाला या संदर्भातील गुन्ह्यांमध्ये वाढ होत असून या संदर्भात जनजागृती करणे खूप गरजेचे आहे म्हणून प्रत्येक मुलांना या कायद्याची माहिती होणे गरजेचे आहे याविषयी मोलाचे मार्गदर्शन केले कार्यक्रमाचे प्रास्ताविक व सूत्रसंचालन शाळेतील शिक्षक जाहीद हुसेन सर तसेच आभार प्रदर्शन डॉक्टर जाहीद इक्बाल सर यांनी केले व कार्यक्रम यशस्वीरित्या पार पाडण्यासाठी शाळेतील प्रभारी शिक्षक जाकीर शेख सर यांनी तसेच शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मचारी यांनी परिश्रम घेतले Okay, के रिश्तेदार और मैं वहां पे खाने को क्या मिलता है क्या नहीं मिलता है, ये हम दोनों देखते हैं तो संजय आपको अपने लव अफेयर में वो लड़की को भगा के लेके गए ले। तो जेल में दस साल जाएंगे अभी आपकी उम्र समझिए अठारह साल होगी अट्ठाईस साल बाद आप बाहर आएंगे जेल से ये दस साल आपको ऑफिस मिलने वाले क्या कितने पैसे दे दो वापिस आएंगे ऐसा नहीं किया तो इस दसर में आप क्या कर सकते हैं आप सकते कुछ अच्छा आदमी बन सकते जो बच्चे को सत्ते आपके वालिद को अच्छा लग सकता है कि चलो मेरा बच्चा पढ़ के मेरा नाम कर दिया दोस्त आपकी मां को अच्छा लग सकता है तो ऐड जो है इसके तहत अभी सर तो भी मैडम ने बताया वही एक्सपीरियंस आपको बताता हूं लड़की की बात में शादी होती है वो शादी करके चली जाती है उसको हर जगह दे देते दे। हैं जो मालूम थी और उसके जो, जो असरात है वो कितने भयानक थे वो आपको बताया मैं आपको बताना चलूँ कि ये प्रोग्राम आज अचानक आपके सामने क्यों अरेंज किया गया क्यों रखा गया आपको जिस तरीके से आपके माँ बाप की जिम्मेदारी एक अच्छी देना एक अच्छा इंसान बनाना इसी तरीके से आपको यहाँ तालीम देने वाले, वाले कर जिम्मेदारी करना है इसका भी इल्म देना इसकी भी मालूम देना हमारी अपनी जिम्मेदारी क्योंकि कुछ रिश्ता कुछ दिनों पहले मेरे अपने एक रिश्तेदार का अचानक इंतजार हो तो वहां पे रुलिया जिला सत्र न्यायालय में हमारे एक रिश्तेदार जज करके लेडीज है तो उनका भी आना हुआ उसके पे कुछ बातें चल रहा है इस तो, इस टॉपिक पे कितना गौर करना जरूरी है हालात क्या है वो अपनी ड्यूटी में किस तरीके से काम कर रहे हैं हमारे अपनी समाज की जहाँ काम कर रही है उन्होंने बड़ा खेद बड़ा दुख बड़ा अफसोस जताया उन्होंने कहा सर मुझको कभी कभी रात में नींद भी नहीं आती जब कभी किसी मुजरिम को इस एक्ट सजा सुना देती हूं लेकिन सजा सुनाना मेरे लिए नहाय ही जरूरी होता है क्योंकि उस वक्त की सिचुएशन उस वक्त के हालात उस वक्त की जो सबूत होते हैं वो टोटल ही वैसे होते हैं जिसे साहब ने बताया स्वामी साहब ने कानून तो बहुत सारे इस कानून से नाफिज हुए हैं तय चुना है उस पे अमल भी हो रहा है लेकिन वाहि एक एक्ट ये कायदा है कि इसमें जिसके ऊपर ये इल्जाम लगाया जाता है कि इस ने, इस शख्स ने इस लड़के ने